आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत 3 दिवसीय कानपुर दौरे पर थे। यहां उन्होंने पंडित दीनदयाल उपाध्याय सनातन धर्म विद्यालय में आयोजित 5 दिवसीय शिविर के समापन के बाद आयोजित बैठक में हिस्सा लिया। भागवत ने कहा कि संघ की स्थापना के 100 साल पूरे होने पर देश के हर घर से नमस्ते सदा वत्सले की आवाज आनी चाहिए। 2025 में आरएसएस की स्थापना के 100 साल पूरे होने वाले हैं। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने स्वयंसेवकों की प्रांत और विभाग टोलियों की बैठक में कहा है कि 100 वर्ष की गूंज पूरे देश में उठनी चाहिए, इसलिए प्रत्येक स्वयंसेवक को कठिन तप करना होगा। संघ प्रमुख ने कहा कि समाज के प्रत्येक व्यक्ति से संपर्क कर उसे संघ के विषय में बताया जाए। कोई भी घर छूटना नहीं चाहिए और इसी तरह प्रत्येक मोहल्ले गांव में शाखाओं की संख्या बढ़ाने पर भी जोर दिया जाए। इसके अलावा कई स्थानों पर शाखाएं बंद पड़ी हैं और उसे फिर से शुरू करने को कहा। कानपुर से आयुष शुक्ला की स्पेशल रिपोर्ट।